जब सारी बात समझी तो वो दुखी हो गए। हमारे बच्चों ने सारी बात बताई है। आप दोनों ने मिलकर हमारे बच्चों को बचाया। हम भगवान से प्रार्थना करेंगे कि आपका जीवन साथी आपको फिर से मिल जाए। हम उनकी तलाश करेंगे। उधर नर सारस को शिकारी ने पिंजरे में रख दिया। वो उसे अच्छी कीमत पर बेचना चाहता था। नर सारस अपनी पत्नी को याद करके आंसू बहा रहा था। शिकारी ने कुछ रूखा सूखा सारस को खाने को दिया, जिसे उसने खाया नहीं। अरे मूर्ख सारस, अब रोने पछताने से कुछ फायदा नहीं होगा। खा ले, नहीं तो दुर्बल हो जाएगा और मुझे अच्छी कीमत नहीं मिलेगी। खा ले, नहीं तो मार मार कर तेरी चमड़ी उधेड़ दूंगा। शिकारी ने डंडा उठा लिया तो सारस डर गया। शिकारी ने सारस को एक छोटे कमरे में रख दिया। सारस जान गया कि अब छुटकारा नहीं मिलेगा।